बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, ये है इलाका नाज़ाबाद नंबर 1 का और शहरी से तकरीबन अभी शहरी का में आधा घंटा बाकी है। और नाज़ाबाद नंबर 1 में तरक्याती काम जारी थे, सीवरेज की लाइनें वगैरह डाली जा रही थी और यहाँ पर एक और भी गड्ढा किया गया था कि सीवरेज के लिए। अब उस गड्ढे के अंदर जो है अचानक आग भड़क उठी। हो सकता है इस तरह गैस की लाइन वगैरह हो या कुछ और मसला है या केबल में कोई शॉर्ट सर्किट हुआ हो। तो इलाके के जो रहायशी हैं वो अभी यहाँ पर जो है इसको आग को बुझाने की कोशिश कर रहे हैं और फायर ब्रिगेड को कॉल कर दी गई है और मेरे ख्याल में सामने से फायर ब्रिगेड भी आ चुकी है। तो रात के इस वक्त तकरीबन 3:45 का टाइम हो रहा है और काफ़ी आवाम यहाँ पर जमा हो गई है और फायर ब्रिगेड की गाड़ी आ चुकी है। इलाके के जो रहायशी हैं उन्होंने अपनी मदद आपको तहत इसको मज़ीद आगे बढ़ने नहीं दिया आग को। और अब इंशाल्लाह ताला फायर ब्रिगेड की जो गाड़ी आ चुकी है तो इस पर काबू पा लिया जाएगा। हो सकता है इधर केबल में कोई शॉर्ट सर्किट हुआ हो। अरे वो गाड़ी टल ले रहा है, बड़ी गाड़ी है ना, टल ले रहा है। भाई काम करने दो यार, पीछे हट जाओ। अब फायर ब्रिगेड की गाड़ी आ चुकी है और अब इसके ऊपर जो थोड़ी बहुत आग भड़क रही है उसके ऊपर काबू पा लिया जाएगा इंशाअल्लाह ताला। ये आया पाइप, बड़ा बड़ा में हो गई। चले जा तुम, कहाँ चले जाए? हम ना बनाए, तुम बना लो फिर। तो तुम आगे चले आओ ना। नाज़ाबाद में गैस निकल रही है भाई। आवाम की काफ़ी तादाद यहाँ जमा हो चुकी है, काफ़ी रश लग चुका है। अब इसके ऊपर काबू पा लिया गया है और ये आग बुझ चुकी है। आवाम काफ़ी तादाद जमा है। कुछ लड़के यहाँ पर क्रिकेट वगैरह भी खेल रहे थे तो उन्होंने ही फिर शोर मचाया था और फिर उसके बाद जो यहाँ के रहायशी उन्होंने पहले कोशिश की और अब फायर ब्रिगेड को कॉल कर दी थी तो फायर ब्रिगेड भी आ गई और अब इसके ऊपर मुकम्मल तौर पर काबू पा लिया गया है। जैसे मैंने आपसे जिक्र किया, हो सकता है केबल में कोई शॉर्ट सर्किट हुआ हो क्योंकि गड्ढा तो पहले से मौजूद था और इधर काम भी जारी था। फ़िलहाल अब ये सूरत हाल है कि इस पर काबू पा लिया गया है। तो दोस्तों यहाँ से दीजिए इजाज़त। फ़ी अमान अल्लाह। अस्सलामु अलैकुम। पाकिस्तान जिंदाबाद।